टाइम कितना कट होगा कश्मीर के? बहुत मदद हो जाएगी। ये जो रेलवे का कनेक्शन है ये बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये कोई देरी ना खा भी था। हमारे जो यहाँ बुजुर्ग लोग थे वो कभी सोचते थे कि शायद रेल कभी कनेक्ट होगी जम्मू कश्मीर में, लेकिन मैं समझती हूँ कश्मीर में आज ये बहुत बड़ी खुशखबरी है और इससे बहुत सारा फ़ायदा जो है वो कश्मीर के लोगों को, जम्मू के लोगों को मिलेगा, ताकि वो जो रास्ता है हमारा नेशनल हाईवे अक्सर बेशतर वो बंद हो जाता है, बारिश थोड़ी सी आ जाती है जिसकी वजह से काफ़ी नुकसान हो जाता है, चाहे वो बिजनेस क्लास का हो या आम लोगों का है। लेकिन अब ये रेल जब कनेक्ट होगी कश्मीर के साथ तो ये नुकसान से यहाँ के लोग जो है, चाहे वो बिजनेसमैन हो, चाहे वो आम इंसान हो, चाहे स्टूडेंट हो जो बाहर तालीम हासिल करते हैं, उनके लिए बहुत फ़ायदा मंद होगा और आम तौर पर जो सारे लोग हैं उनके लिए बहुत फायदा मंद। को याद होगा जब भी असेंबली का सेशन लगा, वहाँ पे जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब की बजट स्पीच थी उसमें हर बार उनका जिक्र जो है वो हुआ है। कश्मीरी माइग्रेंट सिर्फ उसी के लोग नहीं हैं, वो हम सब के लोग हैं, हमारा एक हिस्सा है वो। ऑलरेडी उनके ऊपर बात होती रहती है, लेकिन वो बेचारी जो है उसको मजबूर है, वो कोई ना कोई ऐसा इशू ढूंढती है, उसको लगता है शायद इसी इशू से कुछ मेरा काम बन जाएगा। लेकिन आज वो भूल गए हैं जब दूध टाफी की बात उन्होंने की है। जम्मू कश्मीर को आज जो परेशानियां हैं, जो मुश्किलें हैं, चाहे वो हमारे कश्मीरी पंडित भाई हों, वो उनकी वजह से सारी हैं। आज हमारी नौकरियां नहीं हैं, आज हमारी ज़मीन नहीं है, आज हमारा स्पेशल स्टेटस नहीं है, आज हमारी रियासत से बन के आज हम यूटी में हैं, वो सारी मेहरबानी जो है वो उसी मोहतरमा की वजह से। मैडम